सवेरे कितना अच्छा धुंध है, देखो 7 बज गया है और धुंध कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। सब गायब हो गया है, इतना धुंध। देखो ये शाम में कितना अच्छा लाल लाल, और ये था दोपहर का समय जिसमें इतनी तेज बारिश हो रही थी। देखो चारों तरफ इतनी तेज बारिश है, आवाज़ आ रही है पर शायद दिखाई नहीं दे रही है, पर ये धुंध से पता चलता है कि बारिश